نسلم على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المبين المتين الكريم ناظرين حضرات انتہائی مسرت و شادمانی کی بات ہے چند لمحوں کے بعد وہ عظیم الشان مبارک و مسرور مدینہ ہمارے سروں پر جلوہ فکر ہونے والا ہے جو مدینہ اپنے دامن میں بے شمار برکتیں اور سعادتیں اور فضیلتیں سمیٹے ہوئے تشریف لا رہا ہے اس مدینے کا استقبال ہم سبھی مسلمانوں کو اسی ڈھنگ سے کرنا چاہیے جس ڈھنگ سے ہمارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور تمام صحابہ کرام اور تمام صحابہ کیا وہ مدینہ انتہائی برکتوں والا مدینہ ہے انتہائی سعادتوں والا مدینہ ہے جس مدینے کی برکتوں اور سعادتوں کو سن کر اللہ کے برگزیدہ پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ کاش میں امت محمد میں سے ہوتا تاکہ اس مدینے کی برکتیں اور فضیلتیں مجھے بھی مل جاتی تھیں حضرات گرامی آج ہمارے گھر میں جب کسی ہر دل عزیز مہمان کی آمد ہوتی ہے تو ہم اس کے استقبال میں اپنے گھروں کو سجاتے ہیں اپنے گھروں کو سوارتے ہیں زیب و زینت سے نوازتے ہیں ہمارے چہرے کھل اٹھتے ہیں اس مہمان کی آمد کے استقبال میں ہمارے دل باغ باغ ہو جاتے ہیں یہ مہینہ اللہ کا مہمان آ رہا ہے یہ مہینہ اللہ کا مہمان ہے اس لیے اس مہینے کی آمد سے پہلے ہم سبوں کو چاہیے اپنے دلوں کی گندگیوں کو دور کر لیں اپنے دلوں کی نجاستوں کو دور کر کے اللہ کی عبادتوں سے سجا لیں اللہ کی عبادتوں سے سوار لیں چنانچہ یہ مہینہ انتہائی برکتوں والا مہینہ ہے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث پاک ہے کہ اس مہینے میں اللہ نے مسلمانوں پر روزہ فرض کیا ہے روزہ کے بارے میں رسول کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے پروردگار عالم نے ہم مسلمانوں پر بہت ساری عبادتیں فرض کی ہیں نمازیں بھی ہمارے اوپر فرض ہیں زکات بھی ہمارے اوپر فرض ہے حج بھی ہمارے اوپر فرض ہے مگر روزے کو اللہ نے وہ خصوصیت عطا فرمائی ہے جو خصوصیت کسی اور عبادت کو نہیں ہے ایک بندہ مومن روزہ رکھتا ہے اور عبادتیں کرتا ہے نماز پڑھتا ہے بندہ مومن تو اس نماز کو دکھانے کے لیے بھی کر سکتا ہے زکات دیتا ہے تو زکات دکھانے کے لیے بھی کر سکتا ہے حج ادا کرتا ہے تو لوگوں کو دکھانے کے لیے بھی بندہ مومن حج ادا کر سکتا ہے مگر روزہ ایک ایسی عبادت ہے جس عبادت کو بندہ مومن کبھی بھی دکھانے کے لیے نہیں کر سکتا روزے میں ریا نہیں ہو سکتی روزہ دکھانے کے لیے نہیں ہوتا اسی لیے رسول کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث قدسی ہے الصوم لی وانا اجزی بہ اور عبادتیں بندہ کرتا ہے اس کے لیے ثواب متعین ہے نماز بندہ مومن کرتا ہے اس کے لیے ثواب متعین ہے زکات بندہ مومن کرتا دیتا ہے اس کے لیے ثواب متعین ہے حج بندہ مومن ادا کرتا ہے اس کے لیے ثواب اللہ نے متعین فرمایا ہے مگر روزے کو ایک ایسی خصوصیت حاصل ہے کہ روزہ بندہ مومن رکھتا ہے تو پروردگار عالم خود فرماتا ہے الصوم لی وانا اجزی بہ
एक बंदा मोमिन रोजा मेरे लिए अदा करता है, इसलिए उसकी जजा मैं दूंगा, और इबादत करता है बंदा मोमिन तो उसका सवाब मुतअज्जल है, मगर रोजे को वो खुसूसियत हासिल है कि रोजा बंदा मोमिन रखता है उसका सवाब मुतअज्जल नहीं है, उसका सवाब खुदा जानता है। इसीलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लिस्साइम फरहतान फरहतुन इंदा फतरही व फरहतुन इंदा लिकाए रब्बिही। रोजेदारों के लिए दो दो खुशी है, एक खुशी जब रोजेदार इफ्तार करता है उस वक्त हासिल होती है, और एक खुशी मैदाने महशर में रब की मुलाकात के वक्त उसे हासिल होती है। इसलिए मैं आखिर में एक बार आखिरी बात अब कह करके गुजर जाना चाहता हूँ कि परवरदिगार आलम ने हमको ये मुबारक मशहूर महीना अता फरमाया है, हम खुश नसीब हैं, हम बहुत सआदतमंद हैं, ये महीना हमको मिला है, अल्लाह ने हमें अता फरमाया है, तो हमें चाहिए इस महीने का हम एहतराम करें, इस महीने को इबादतों में गुजारें। इसलिए हमको महीना नहीं मिला है कि हम इस महीने को भी और महीनों की तरह गुनाहों में गुजार दें, इसलिए नहीं महीना हमें मिल रहा है कि हम इस महीने को और महीनों की तरह गाली गलौज में गुजार दें, बेरहमी में गुजार दें, शराब नोशी में गुजार दें, बुराइयों में गुजार दें, गुनाहों में गुजार दें। ये महीना मिल रहा है तो हमें चाहिए कि पूरे महीने को अल्लाह की इबादतों में गुजारें, अल्लाह की इबादतों में गुजारें, पंचगाना पाबंदी के साथ नमाजों में गुजारें, रोजा रख करके गुजारें, नमाज़े तरावी पढ़ करके गुजारें, जिक्र अज़कार में गुजारें। ये महीना कुरान की सालगिरह का महीना है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा इस महीने में कुरान की तिलावत करें। परवरदिगार आलम से दुआ गो हूँ मौला हम सभी मुसलमानों को इस मुबारक व मशहूर महीने का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। अब आपके सामने हुजूर पीरे तरीकत शेर बंगाल हजरत अल्लामा समीउज़्ज़मा साहब तिमला मद्दज़िल्लुहुन नूरानी वल आली रमजान मुबारक और रोजे की फजीलतों पर रोशनी डालने के लिए तशरीफ ला रहे हैं। अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह والصلاه على اهل الشام اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران صدق الله العظيم لقد رسول النبي الأمين الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعدد الجود والكرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلاة وسلام عليك يا حبيب الله حضرات محترم برادران الإسلام इंतहाई खुशी और मुसरत शादमानी का मौका है कि रमजानुल मुकद्दस का चांद कल तुलू होने वाला है। आज शाबानुल मुअज्जम की 29 तारीख है, चांद नजर नहीं आया, इंशाअल्लाह ताला अब कल पहली तरावी होगी।
ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेपनाह करम है हम मुसलमानों पर कि उसने रमजानुल मुकद्दस का ये मुबारक और पुरनूर महीना हम लोगों को अता फरमाया। इस माह की अजमत के कहने ही क्या है कि शुरू साल से माह रमजान के इस्तकबाल में जन्नत को सजाया जाता है। रमजानुल मुकद्दस का चांद तुलू होता है तो अल्लाह ताला की बेपनाह रहमतें मुसलमानों पर होती हैं और अल्लाह रब्बुल इज्जत रमजानुल मुकद्दस की पहली रात में मुसलमानों पर नजरे करम फरमाता है, नजरे रहमत फरमाता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत जिस पर नजर रहमत फरमा देता है उसे कभी अज़ाब नहीं देगा। रमजानुल मुकद्दस का चांद तुलू होता है तो अल्लाह ताला पहली ही रात में 10 लाख ऐसे लोग जिन पर जहन्नम की सजा वाजिब हो चुकी थी उन्हें जहन्नम से आजादी अता फरमाता है। और फिर रमजानुल मुकद्दस की हर रात में 10 लाख लोगों को जहन्नम से आजादी देता है। और जब रमजानुल मुकद्दस की 29 तारीख आती है तो 29 की शब को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरे माह रमजान में जितने लोगों को जहन्नम से आजादी अता फरमाई थी उनके मजमुए के मुताबिक आज एक रात में अल्लाह ताला लोगों को जहन्नम से आजादी देता है। और एक रवायत में है कि हर रात में तो 10 लाख लोगों को जहन्नम से आजादी मिलती है लेकिन जब जुमा की रात आती है तो जुमेरात के सूरज गुरूब होने के बाद ही से और जुमा के सूरज गुरूब होने तक 24 घंटे में हर हर घड़ी में अल्लाह ताला 10 लाख लोगों को जहन्नम से आजादी इनायत फरमाता है। और रमजानुल मुकद्दस की आखिरी तारीख में पूरे महीने में जितने लोगों को आजादी दी थी सबके मजमुए के मुताबिक उस आखिरी एक रात में आजादी अता फरमा देता है। और जब ईद की रात आती है उस शब में फरिश्ते खुशी मनाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों बताओ उस मजदूर का बदला क्या होगा जिसने सही तरीके से पूरे काम की अदायगी की हो। फरिश्ते अर्ज करते हैं, मौला उसको पूरा पूरा अजर मिलना चाहिए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, मेरे मलाइका गवाह हो जाओ मैंने उन तमाम लोगों की मगफिरत फरमा दी और मैंने उन तमाम लोगों की बख्शिश फरमा दी। तो रमजानुल मुकद्दस का महीना बहुत ही अजीम है, बहुत ही पुरकैफ है, बहुत ही रहमत वाला है, बहुत ही बरकत वाला है, बहुत ही खुशी और शादमानी वाला है। इसकी हर हर घड़ी मुसलमानों की इबादत ही में गुजरती है। इस माहे पुरनूर में मुसलमान जागता है तो भी इबादत में रहता है और सोता है तो भी इबादत में रहता है। जागने की हालत में दिन में रोजा रखता है उस वजह से उसकी उसका इबादत में गुजर रहा है। और जब वो इफ्तार के वक्त बैठता है अब इफ्तार के इंतजार में बैठा है उस वक्त भी उसका इबादत में गुजर रहा है। इफ्तार कर रहा है तो भी इबादत हो रही है, खाना खा रहा है तो भी इबादत हो रही है, फिर उसके बाद नमाज तरावी में हाजिरी देता है तो भी इबादत हो रही है, और नमाज तरावी के बाद जब सोने जाता है और सेहरी के इंतजार में सो जाता है तो उसका सोना भी इबादत में होता है। सेहरी के लिए जब उठता है वो भी इबादत हो रही है, और जब उठ करके सेहरी खाना शुरू करता है तो सेहरी खाना भी इबादत में गुजर रहा है। मेरे दोस्तों हुजूर सजदे को ने सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि माह रमजानुल मुकद्दस में जब बंदा मोमिन सेहरी खाने के लिए आँख खोलता है, बेदार होता है, बिस्तर पे करवटें बदलता है तो अल्लाह के फरिश्ते कहते हैं, ऐ बंदे मोमिन उठ जा, अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। और फरिश्ते जिसके लिए दुआ कर दें
उसकी दुआ जरूर कबूल होगी। फरिश्ते दुआ नहीं, अगर किसी मोमिन की दुआ पर कोई एक फरिश्ता आमीन कह देता है तो उसकी दुआ कबूल हो जाती है। तो फरिश्ता जब खुद बताते खुद दुआ करे तो उसकी दुआ क्यों ना कबूल होगी। फरिश्ता कहता है बंदे मोमिन उठ जा, अल्लाह के बंदे उठ जा, अल्लाह तुझ पर रहम फरमाए। और जब ये बंदा उठता है, जैसे ही बिस्तर से उठता है तो बिस्तर कहता है मौला इसे जन्नत के बिस्तर अता फरमा दे, इसे जन्नत के बिछौने अता फरमा दे। और उठ करके जब वो लिबास पहनता है, कपड़े पहनता है, तो उसके कपड़े दुआ करते हैं मौला इसे जन्नती लिबास अता फरमा दे। और जब वो अपने चप्पल या अपने जूते में पैर डालता है तो जूता उसके लिए दुआ करता है मौला इसे सिरात पर साबित कदम रखना। और जब वजू करने के लिए पानी की जानिब बढ़ता है और पानी लेता है वजू करता है तो पानी उसके लिए दुआ करता है मौला इसको गुनाहों से पाक और साफ फरमा दे। वजू करने के बाद जब वो काबे मुअज्जमा की तरफ तो अपने रुख को करके नमाज पढ़ने के लिए खड़ा होता है तो अब काबे मुअज्जमा उसके लिए दुआ करता है अरे मौला इसकी कब्र को मुनव्वर फरमा दे और इसकी कब्र को कुशादा फरमा दे। और फिर अल्लाह ताला फरमा है आए मेरे बंदे तू मांग, तू जो मांगेगा मैं दूंगा, तू दुआ कर, तू जो दुआ करेगा वो कबूल करूंगा। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, रमजानुल मुकद्दस में रोजा रखने वालों की फजीलत का कहना ही क्या है। एक रोजा, पहला रोजा रमजानुल मुकद्दस का जब बंदा मोमिन रखता है तो उस रोजे की वजह से अल्लाह ताला उसको पूरे साल के लिए कफारा बना देता है। उस एक रोजे की वजह से अल्लाह ताला उसके सारे गुनाहों की बख्शिश फरमा देता है। रोजा रखना और फिर रोजेदार को इफ्तार कराना अल्लाह के नबी हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी रोजेदार को किसी ने इफ्तार कराया, उस इफ्तार कराने की वजह से अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमा देता है। सहाबा ने अर्ज किया या रसूलल्लाह, अगर किसी के पास कुछ ना हो, इफ्तार कराने की कोई चीज हो ना पाए, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया इफ्तार के लिए सिर्फ खाना ही नहीं, एक कतरा पानी से अगर इफ्तार करा दे, एक दूध से इफ्तार करा दे, एक खजूर से इफ्तार करा दे, तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों की बख्शिश फरमाएगा। मेरे आका हुजूर सजदे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम ने एक जगह इरशाद फरमाया है कि अगर किसी रोजेदार को किसी ने पानी पिला दिया तो उस पानी पिलाने की वजह से पानी पिलाने वाला ऐसा हो गया कि जैसे माँ के पेट से पैदा होने वाला बच्चा, यानी माँ के पेट से जब बच्चा पैदा होता है तो बिल्कुल गुनाहों से पाक और साफ होता है। मौलूद बच्चा उसका न कोई गुनाह होता है न उसकी कोई खता होती है, वो बिल्कुल गुनाहों और खताओं से पाक और साफ होता है। मेरे आका हुजूर सजदे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी ने किसी रोजेदार को पानी पिलाया तो वो माँ के पेट से पैदा होने वाले बच्चे की तरह है, यानी बिल्कुल गुनाहों से पाक हो गया है, बिल्कुल गुनाहों से साफ हो गया है। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, ये हुक्म कहाँ के लिए है, ये हुक्म घर के लिए है, या ये हुक्म सफर के लिए है, या ये हुक्म उस जगह के लिए है जहाँ पर पानी दस्तयाब ना हो, जहाँ पर पानी मिल ना रहा हो। तो मेरे आका हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये हुक्म आम है अगर जे दरियाए फरात के किनारे ही पानी क्यों ना पिलाए। तो मेरे बुजुर्गों दोस्तों, किस कदर फजीलत है। और एक जगह अल्लाह के नबी हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है अगर किसी ने किसी रोजेदार को ऐसी जगह पानी पिलाया जहाँ पर पानी मिल रहा हो तो उसे गर्दन आजाद करने का सवाब मिलेगा, और किसी ने ऐसी जगह रोजेदार को पानी पिलाया जहाँ पर पानी दस्तयाब ना हो, यानी पानी जहाँ मिल ना रहा हो, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं उसे जिंदा करने का सवाब मिलेगा। और मेरे आका फरमाते हैं कि अगर किसी ने किसी रोजेदार को पेट भर कर खाना खिला दिया तो अल्लाह ताला मेरे हाउस से उसे ऐसा पिलाएगा कि वो कभी प्यासा नहीं होगा। तो मेरे बुजुर्गों दोस्तों, रमजानुल मुकद्दस की फजीलत इंतहाई अजीम है, इंतहाई अजीम है। और फिर रोजा रखने की फजीलत बहुत ही बरकत वाली, बहुत ही रहमत वाली। अल्लाह के नबी हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिहि वसल्लम एक जगह इरशाद फरमाते हैं कि जो एक रोजा रखता है, और रोजा रमजान का भी नफल रोजा रखता है, नफल रोजा, जिसने एक रोजा रखा नफल
फसल का रमजानुल मुकद्दस में नहीं रमजान के अलावा किसी महीने के किसी भी दिन में रोजा रखा, एक रोजा नफल का रखा, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि वो जहन्नम से इतनी दूर हो जाता है, इतनी दूर हो जाता है कि जैसे कौवे का बच्चा पैदा हो और पैदा होने के बाद ही उड़ने लगे, उड़ता रहे बूढ़ा हो जाए, अपने बुढ़ापे तक उड़ता रहे। मेरे आका फरमाते हैं उड़ते उड़ते मर जाए तो कौवे का बच्चा पैदा होने के बाद से उड़े और बुढ़ापे तक मरते दम तक उड़ता रहे, कितनी दूर पहुंच जाता है। मेरे आका फरमाते उससे भी ज्यादा दूर एक नफल रोजा रखने वाला जहन्नम से दूर हो जाता है, जहन्नम से दूर कर दिया जाता है। तो मेरे बुजुर्गों, जब एक नफल रोजा रखने की ये आसमत है, जब एक नफल रोजा रखने की ये शान है, तो रमजान का फर्ज रोजा रखने की क्या शान होगी। इसलिए है मेरे बुजुर्गों दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत का बेपनाह फजल है हम लोगों पर कि उसने ये बरकत वाला महीना हमें अता कर दिया है, उसने ये शान वाला महीना हमें अता कर दिया है, ये रोजा रखने वाला महीना हमें अता कर दिया है। इसलिए हम लोगों को इस महीने का एहतराम जरूर करना चाहिए, इस माह मुकद्दस में एक भी रोजा छोड़ना नहीं चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत बेपनाह फजल फरमाए और हम लोगों को रोजा रखने की तौफीक अता फरमाए। माह रमजानुल मुकद्दस अल्लाह के नबी हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिही वसल्लम ने इसके शान के मुताबिक इरशाद फरमाया, अव्वलहु रहमतुम वाउसतुहु मगफिरतुम वाखिरुहु इत्कुम मिनन नार। ये माह रमजानुल मुकद्दस इसका पहला अशरा यानी रमजानुल मुकद्दस का पहला दस दिन ये रहमत है, वाउसतुहु मगफिरतुम और उसका बीच वाला दस दिन ये मगफिरत है, वाखिरुहु इत्कुम मिनन नार और इसका आखिरी दस दिन ये जहन्नम से आजादी का है, तो इस महीने में हमें रहमत भी मिल रही है, मगफिरत भी मिल रही है, जहन्नम से आजादी भी मिल रही है। तो हम लोगों को इसका इत्राम जरूर करना चाहिए। खुदा तौफीक दे कि इसमें हम रोजे भी रखें और नमाज़े तरावी में हाजिर हों और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस माह नूर में कुरान अजीम को नाजिल फरमाया है, तो कुरान अजीम इस महीने में ज्यादा से ज्यादा हक है हमें पढ़ने का, हमें कुरान की तिलावत ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, आप अंदाजा लगाओ, मेरे आका फरमाते हैं इस महीने में नफल अमल का सवाब, नफल काम का सवाब, नफल इबादत का सवाब फर्ज के बराबर कर दिया जाता है और एक फर्ज का सवाब 70 गुना कर दिया जाता है। यानी आपने कोई नफल इबादत की है, नफल काम किया है, नफल अमल किया है, तो नफली अमल का सवाब फर्ज के बराबर हो गया, एक फर्ज का सवाब 70 गुना हो गया। यानी एक फर्ज नमाज आपने पढ़ी या एक फरीजा कोई आपने इबादत का अदा किया है तो उसका सवाब 70 गुना कर दिया गया है। तो मेरे बुजुर्गों दोस्तों, इतनी रहमतें, बेपाया बरकतें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने माहे पुरनूर में हम मुसलमानों को इनायत फरमाई है, तो हम मुसलमानों को इसे गवाना नहीं चाहिए बल्कि अल्लाह की रहमतें खूब से खूब तर इसमें हमें लूटनी चाहिए, अल्लाह की बरकतें ज्यादा से ज्यादा हमें हासिल करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबों पर, हम तमाम मुसलमानों पर करम फरमाए और इस माहे पुरनूर के सदके में हम सबों को इबादत गुजार बना दे। अल्लाह ताला इस माहे पुरनूर में भी और इस माह के अलावा भी हम लोगों को तिलावत कुरान अजीम की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज्जत का करम तो देखो कि एक जगह मेरे आका हुजूर सैयद कौन है सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, इस माह में एक बार सुभान अल्लाह कह दो तो दूसरे महीने के 1,00,000 मर्तबा सुभान अल्लाह कहने के बराबर सवाब अता हो जाता है। मेरे बुजुर्गों दोस्तों, एक सज्दे का सवाब इतना है कि एक जगह अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, इस माह पुरनूर में जो इबादत करता है और नमाज पढ़ता है तो एक एक सजदे के बदले में अल्लाह ताला जन्नत में ऐसा दर्द अता फरमाएगा, उसका साया इतना कसीर, इतना लंबा होगा, कि अगर कोई घोड़ सवार उसके साये में दौड़े और 100 साल तक चलता रहे तो 100 साल में भी उसका साया खत्म न होना पाए। जब एक सजदे का इतना सवाब है तो सोचो 2 रकअत नमाज पढ़ने का कितना सवाब होगा, और जब 2 रकअत नमाज पढ़ने का इतना सवाब है तो इस माह पुरनूर में 5 वक्ता नमाज की अदायगी का कितना सवाब होगा। जब 5 वक्ता नमाज की अदायगी का इतना सवाब है तो उसमें सिर्फ और नमाज
तरावी में हाजिरी का भी कितना सवाल होगा। इसलिए मेरे बुजुर्गों दोस्तों, मेरी आपसे गुजारिश है कि इस माह महीने को, इस माह पुरनूर को यूं ही मत गवा दो। अल्लाह रब्बुल इज्जत के कलम पर नाज करो और इस माह पुरनूर में ज्यादा से ज्यादा इबादत की कोशिश करो, तिलावत कुरान की कोशिश करो। खुदा तौफीक दे तो इस माह पुरनूर में ज्यादा से ज्यादा सलातो सलाम और दुरूद पाक पढ़ने की कोशिश करो। जिक्र और अज़कार में खूब लग जाओ, अल्लाह ताला खुश हो जाएगा, अल्लाह के रसूल खुश हो जाएंगे, अल्लाह और रसूल खुश हो जाएंगे, तो जन्नत का दरवाजा तो हम सबों के लिए जो ही वाह है। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।